सब्सक्राइब कीजिए सेल्फ टेक चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए सबसे पहले। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको यह बताऊंगा वाटर अलार्म के बारे में। जैसे कि हमने एक गीजर का वीडियो डाला हुआ है, उसमें यह फिट किया हुआ है अलार्म। तो कैसे बनाते हैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। जैसे कि मैंने बोला था कि एक वीडियो मैं डाल दूंगा, उसमें अलार्म कैसे बनाते हैं आप सीख जाइएगा, आप देख लेकर। तो मेरा नाम हवलदार प्रजापति, आप देख रहे हैं सेल्फ टेक्निकल। तो दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, इस वीडियो को देखते हैं और एंजॉय करते हैं और सीखते हैं। उसके बाद दोस्तों ये दो एलईडी ले लेंगे, एक हरा और एक रेड। रेड जो है सिटी के यानी अलार्म के साथ बजेगा, ठीक है। जब अलार्म बजेगा तो ये एलईडी बल्ब रेड जल जाएगा, ठीक है, अलार्म के साथ। और जो ये हरा वाला एलईडी है, इससे ये लगा देंगे कि ये पता चलेगा कि पानी गीजर में है, ठीक है, यानी पानी फुल है। एक बात और बता दोस्तों, ये जो इसमें एलईडी में जो बड़ा वायर रहता है, यानी ये प्लस ये माइनस रहता है, ठीक है। सबसे पहले ये दोनों एलईडी को हम लोग यहाँ पर चिपका लेंगे इस तरह, ठीक है। ये दोनों जो ये माइनस का जो चिन्ह है, ठीक है, इस तरह दोनों माइनस एक तरफ रहेगा जो वायर है इस एलईडी बल्ब में। जैसे कि मैंने ये ले लिया डबल टेप, इसके मदद से हम लोग चिपका लेंगे एलईडी। तो हमने चिपका लिया दोनों को, ठीक है। उसके बाद जो दोनों एलईडी का जो माइनस वायर है दोनों टच करा देंगे एक में, ठीक है। देखिए हमने करा दिया। उसके बाद इसमें हम वायर जोड़ लेंगे। ये 1 किलो ओम्स है, ठीक है, रेजिस्टेंस है 1 किलो ओम्स का। वायर जोड़ देंगे जो इसमें चिन्ह दिया हुआ है, जो इसमें कत्ती कलर का जो चिन्ह दिया हुआ है, ठीक है, इसमें हम लोग जोड़ देंगे, ठीक है। और जो भूरा वाला है ये आगे भूरा इसमें लाइनिंग है, ये बल्ब की तरफ से जोड़ देंगे वायर में, ठीक है, यह है, ठीक है। उसके बाद इस एलईडी बल्ब के वायर में जोड़ देंगे। और सबसे पहले हम चेक कर लेंगे कौन सा रेड है, एलईडी जो रेड बढ़ रहा है। देखिए दोस्तों ये रेड है, ठीक है। उसके बाद ये हरा वाला जो वायर है यानी ग्रीन, इसको भी हम तो हमने जोड़ दिया दोनों एलईडी में वायर को। अब जो ये अलार्म का रेड वायर दिख रहा है, अब इस जो एलईडी बल्ब का रेड है वायर है उसमें हम जोड़ देंगे। उसके बाद जो ये ब्लैक वाला दिख रहा है अलार्म का वायर, इसको हम जोड़ देंगे ब्लैक एलईडी वायर में। तो देखिए दोस्तों हमने जोड़ दिया है। और ये जो दोनों एलईडी है ये 0 वाट का एलईडी है और दोनों माइनस का वायर एक ही में जोड़ाएगा। अब जो दोनों एलईडी में प्लस का वायर बच रहा है उसमें हमने एक में रेड एक में हरा जोड़ दिया है। हालांकि प्लस में तो रेड ही वायर जोड़ाता है, लेकिन हरे एलईडी में हम हरे जोड़ दिए हैं तो प्लस का वो भी है। तो पहचान में कौन एलईडी कौन सा रंग का है। उसके बाद इसको हम थोड़ा नवा लेंगे इस वायर को जो ब्लैक वाला है, ठीक है, और इसमें टच ना करे ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। टेप से मार देंगे, वायर टेप से टेपिंग कर देंगे। ठीक है, ब्लैक टेप रहेगा तो अच्छा रहेगा क्योंकि ये जो अलार्म है ब्लैक है। उसके बाद दोस्तों चेक कर लेंगे ये सही है ना। तो देखिए ये सही है, ठीक है, लाइट के साथ एलईडी जल रही है, ठीक है। उसके बाद हम लोग ग्रीन एलईडी को चेक कर लेंगे। देखिए ग्रीन एलईडी भी जल रही है, ठीक है, तो ये ठीक है। दोस्तों ये चार्जर से निकाला हुआ किट है यानी सॉकेट, इसमें एलईडी दिया हुआ है, हम निकाल लेंगे इसको। उसके बाद दोस्तों जो ब्लैक वाला वायर है इस सॉकेट में हम लोग जोड़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो ये रेड वायर है अलार्म का, ये बड़ा है तो इसको काट लेंगे, काम में ले लेंगे, यानी यहाँ पर ये चार्जर सॉकेट में जोड़ लेंगे। देखिए हमने जोड़ लिया। उसके बाद यहाँ पर पावर कनेक्शन यानी यहाँ पर लाइन का कनेक्शन जोड़ेंगे। देखिए दोस्तों हमने वायर जोड़ लिया है, ये पावर कनेक्शन का वायर है, ठीक है, ये डीसी है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको इसमें वायर नहीं जोड़ने आता है चार्जर सॉकेट में तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा, ठीक है, कैसे जोड़ेंगे, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों ये चार्जर जो किट है इसको हम लोग चार्जर जो किट है इस बॉडी में डाल देंगे, ठीक है, ये सेफ रहेगा इसमें। उसके बाद इसे हम बंद कर देंगे, तो देखिए बंद हो गया। तो देखिए दोस्तों, हमने इसी गीजर में ये वाटर अलार्म फिट किया हुआ है। अगर आपको ये वीडियो इस गीजर को देखना है कि वीडियो हमने कैसे बनाया हो, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इस गीजर का आप देख पाएंगे वहाँ से क्लिक कर। तो दोस्तों और एक मेरा चैनल है नाइस प्लस के नाम से, उसको भी सब्सक्राइब करिएगा, इस चैनल के नीचे है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, और बेल आइकन जरूर दबाइएगा, नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक्स।